दोस्तों सच बताइएगा, कमाल आर खान चूतिया हैं क्या? कमाल आर खान ने सच में अगर देखा जाए तो चूतिया पे की पूरी हद कर रखी है। हद मतलब पूरी तरह से, जहां एक तरफ मूवी रिव्यू के लिए जहां सबसे बड़े रिव्यूअर अपने आप को बताते हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने से पहले जिसने सब्सक्राइब किया होता है वो तो अनसब्सक्राइब कर ही लेता है, लेकिन एक से एक बड़ी मूवीज़ के खिलाफ बड़े बड़े डिसलाइक खा के एक बड़े हिटर बने हुए हैं, मतलब एक बहुत ही ज़्यादा हिट रिव्यूअर बने हुए हैं। और देखा जाए तो कमाल आर खान की वीडियो एंटरटेन सभी लोग करते होंगे, मैं भी करता हूँ, सभी लोग करते होंगे। लेकिन अभी के टाइम पर कोविड-19 जैसी बीमारी को लेकर अभी हाल ही पर प्रधानमंत्री जी का एक स्पीच आई थी, और प्रधानमंत्री जी के स्पीच पर इतनी सी बात बोलने पर कि चलो ठीक है 9 मिनट का, इतने दिन हम फालतू का बैठे हुए हैं, चलो ठीक है 9 मिनट का एंटरटेनमेंट करने को मिल रहा है या कुछ भी करने को मिल रहा है, 9 मिनट में हमें पूरे उस दिन जब थाली घंटी बजी थी मज़ा आ गया था, सभी लोग थाली घंटी बजा रहे थे और ऐसा लग रहा था सच में कोरोना भाग रहा है। लेकिन यार कुछ भी हो, लेकिन एंटरटेन हुआ और मज़ा आया, सभी लोगों ने फुल मज़ा किया। और उसके बाद अगर देखा जाए तो अभी फिर से एक नरेंद्र मोदी जी ने सबको बोला अपने घर पर बालकनी में खड़े होकर सिर्फ लाइट बंद कर दीजिए, टॉर्च जलाइए, टॉर्च के बाद मोमबत्ती और दिए जलाइए, एक माहौल एकदम दिए बाती जैसा हो जाएगा ना। और इसके बाद अब कमाल आर खान जी उस चीज़ को भी रोके हुए हैं कि यार इतने ज़्यादा चूतिया व्यक्ति ना कि मतलब पूरा एंटरटेनमेंट ही ख़राब करने में जुटे हुए हैं। और इनसे ये कहा गया है भाई आप लाइट बंद कर दो, अपनी टीवी बंद करने के लिए, रेफ्रिजरेटर बंद करने के लिए और उसको फ्रिज को बंद करने के लिए, एसी को बंद करने के लिए नहीं कहा गया ना। एसी तो है ना इनके पास, हम लोग के पास तो एसी भी नहीं है। तो इतना सब कुछ कर सकते हैं ना, सिर्फ लाइट बंद करने से क्या हो सकता है? तो यार आप लोग को क्या लगता है सच में कि नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ ये जो इन्होंने बोला है ये सही बात है या नहीं? इनको कितनी गाली देनी चाहिए? मैं तो भैंचोद गाली की मतलब अंबार लगा देता, लेकिन मैंने एक भी इनके में कमेंट ही करना मतलब बेकार सा लगता है। और एक से एक फुल टू लोगों ने जवाब दिए, उसके बाद भी मतलब बोलने ही पड़ा, बंदा बोलने ही पड़ा है, रुक ही नहीं रहा। जैसे कि अभी मतलब रिव्यू की बात अलग होती थी ना, रिव्यू की बात अलग होती थी, लेकिन आज देश के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ मतलब कुछ छोटे मोटे और र्यूमर्स आ रहे हैं और भी बहुत सारे लोग बोल रहे हैं। घर पे फालतू बैठे हुए कुछ ना कुछ कर लो। अगर सही कह रहा हूँ तो लाइक करना, नहीं तो शेयर भी कर देना, और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब तो जो कर चुके हैं वो बहुत ही बढ़िया। लेकिन कमाल आर खान का ये नेक्स्ट एपिसोड भी आना चाहिए कि नहीं? किसी और मूवी, बहुत सारी मूवी के खिलाफ इन्होंने गंदे रिव्यू किए, फाड़ दिया, मतलब मूवी मूवी की मूवी कहाँ है और इनके रिव्यू कहाँ हैं? मूवी बिना देखे रिव्यू कर देते हैं जैसे। अच्छा लगे तो ठीक है, लाइक कर देना, मैं चलता हूँ, आपसे विदा लेता हूँ और बाय बाय।